हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। वेलकम है आपका अपने चैनल डॉक्टर सैफी लाइफ पर। आज हम बात करेंगे फिजियोलॉजी ऑफ हर्ट साउंड। हर्ट साउंड्स के टाइप, कितने टाइप की हर्ट साउंड होती हैं, इस सब के बारे में आज हम बात करेंगे। ये टॉपिक जो है ये आता है फिजियोलॉजी ऑफ कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम में। ये एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है जो पूछा जाता है। हम इसको देखेंगे कि यूनिवर्सिटी एग्ज़ाम में अगर ये पूछा जाता है हमसे तो कैसे लिखें, विद हैंड रिटन नोट्स। ये जो नोट्स हैं आप इस तरीके से हर्ट साउंड को लिख सकते हैं एग्ज़ाम में। हम हर्ट साउंड के बारे में अब बात करते हैं। सबसे पहले देखेंगे हर्ट साउंड क्या होती है। द मैकेनिकल एक्टिविटीज़ ऑफ द हार्ट ड्यूरिंग ईच कार्डियक साइकिल कॉज द प्रोडक्शन ऑफ सम साउंड विच आर कॉल्ड हर्ट साउंड। जो ईच कार्डियक साइकिल होती है उसमें जो मैकेनिकल एक्टिविटीज़ होती है हार्ट में, उससे उसके कारण जो कुछ साउंड प्रोड्यूस होती हैं उनको ही हम हार्ट साउंड कहते हैं। इसके फैक्टर की बात करें हम तो द मूवमेंट ऑफ ब्लड थ्रू चैम्बर्स ऑफ द हार्ट, ये जो है इफ़ेक्ट डालते हैं। मतलब द मूव जो ब्लड का मूवमेंट है चैम्बर्स पे वो मतलब मैटर करता है। द मूवमेंट ऑफ कार्डियक मसल इफ़ेक्ट डालती हैं हार्ट साउंड पर। द मूवमेंट ऑफ वॉल्व ऑफ द हार्ट, दिस इज़ ऑल्सो रिस्पॉन्सिबल फॉर हार्ट साउंड। फर्स्ट, अब हम देखते हैं सबसे पहले फर्स्ट हार्ट साउंड। इट इज़ प्रोड्यूस्ड ड्यूरिंग आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन। इट इज़ रिसेंबल स्पोकन वर्ड लब। ये जो है हर्ट फर्स्ट सॉरी ये जो है फर्स्ट हर्ट साउंड। इट इज़ प्रोड्यूस ड्यूरिंग आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन। इट इज़ रिसेंबल स्पोकन वर्ड लब। ये जो है लब वर्ड से प्रोड्यूस होती है। इट इज़ लॉन्ग सॉफ्ट लो पिच्ड साउंड। इसकी जो ड्यूरेशन है वो है 0.10 टू 0.17 सेकेंड। इट इज़ मेनली अकर ड्यू टू सडन क्लोजर ऑफ एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्स। जो एट्रिया और वेंट्रिकुलर के बीच में जो वॉल्व होते हैं उसके सडन क्लोजर से ये साउंड प्रोड्यूस होती है। अब आ जाते हैं सेकंड हर्ट साउंड पर। तो सेकंड हर्ट साउंड है इट इज़ प्रोड्यूस ड्यूरिंग द ऑनसेट ऑफ डायस्टॉल। इट इज़ रिसेंबल द स्पोकन वर्ड डब। जो डब होती है वो सेकंड हर्ट साउंड होती है। इट इज़ शॉर्ट शार्प एंड हाई पिच साउंड। ये छोटी होती है, शार्प होती है और हाई पिच होती है। इसकी ड्यूरेशन है 0.10 से 0.14 सेकेंड। इट इज़ मेनली प्रोड्यूस ड्यूरिंग सडन क्लोजर ऑफ सेमिलुनर वॉल्व्स। जो सेमिलुनर वॉल्व हैं उनके सडन क्लोजर से ये प्रोड्यूस होती हैं। अब आ जाते हैं थर्ड हर्ट साउंड पर। इट इज़ प्रोड्यूस्ड ड्यूरिंग रैपिड फिलिंग पीरियड ऑफ द कार्डियक साइकिल। जो रैपिड फिलिंग वाला फेज़ होता है कार्डियक साइकिल में उस समय थर्ड हर्ट साउंड प्रोड्यूस होती है। इट इज़ शॉर्ट एंड लो पिच्ड साउंड। इसकी ड्यूरेशन है 0.07 से 0.10 सेकेंड तक। इट इज़ प्रोड्यूस ड्यू टू द वाइब्रेशन विच सेट अप इन वेंट्रिकुलर वॉल ड्यू टू रशिंग ऑफ ब्लड इनटू वेंट्रिकल्स ड्यूरिंग रैपिड फिलिंग फेज। जो वेंट्रिकल्स में एकदम सडन रश होता है रैपिड फिलिंग फेज के कारण, उससे थर्ड हर्ट साउंड प्रोड्यूस होती है। अब बात करते हैं फोर्थ हर्ट साउंड की। तो फोर्थ हर्ट साउंड में है इट इज़ प्रोड्यूस ड्यूरिंग आर्ट्रियल सिस्टोल। ये जो आर्ट्रियल सिस्टोल है उसके दौरान प्रोड्यूस होती है फोर्थ हर्ट साउंड एंड कंसिडर्ड एज फिजियोलॉजिकल हर्ट साउंड। मतलब मेनली फोर्थ हर्ट साउंड प्रोड्यूस नहीं होती है, ये सिर्फ एक पैथोलॉजिकल कंडीशन में हमें सुनाई देती है। इट इज़ शॉर्ट एंड लो पिच साउंड। इसकी जो पिच है वो बहुत ही लो होती है और बहुत ही छोटी होती है इसकी साउंड। इसकी जो ड्यूरेशन बताई गई है वो है 0.02 टू 0.04 सेकेंड। इट इज़ अकर ड्यू टू वाइब्रेशन विच सेटअप इन आर्ट्रियल मस्कुलेचर ड्यूरिंग आर्ट्रियल सिस्टोल। ये
4 टाइप की हर्ट साउंड होती हैं जो यहाँ पे बताई गई हैं। ये फिजियोलॉजी ऑफ हर्ट साउंड है और इसी तरीके से नोट्स बनाने हैं। ये मेरे खुद के नोट्स हैं जो मैंने बनाए हैं। इसी तरीके से आप यूनिवर्सिटी में लिख सकते हैं। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी करें, जिससे हमारी आने वाली जो वीडियो है वो आप तक पहले से पहले पहुंच सकें। थैंक यू।